भाई क्या सच में छींक रोकने से हमारी मौत हो सकती है? तो देखो, पहले हमें ये समझना होगा कि आखिर हमें छींक क्यों आता है। जब हमारी नाक के अंदर डस्ट पार्टिकल्स या जर्म्स एंटर करते हैं तब उस वक्त हमारे ब्रेन के पास सिग्नल पहुंचता है कि इसे बाहर निकालना है, क्योंकि ये हमारी बॉडी के लिए खराब है। जब छींक आती है तब वो 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड में आता है। मतलब इतना ज्यादा फोर्स और प्रेशर के साथ छींक आता है कि अगर तुमने इसे रोकने की कोशिश की तो बहुत खराब हो सकता है। जैसे कि तुम्हारे गले में छेद हो सकता है, तुम्हारे कान के पर्दे फट सकते हैं और आपकी आंख लाल हो सकती है और फूट सकती है। तो और आपको ब्रेन में इन्फेक्शन भी हो सकता है, पर आपकी जान नहीं जाएगी शायद।